आज मैंने मेड लाइफ से कोरेक्स की खांसी, सूखी खांसी के लिए ये कोरेक्स जो है बड़ा अच्छा है, ये मंगाया हूँ। तो इसकी अनबॉक्सिंग है। कोरेक्स TX है जो कि डॉक्टर के बुलाने पर ही आती है, प्रिस्क्रिप्शन के द्वारा। तो देखते हैं ये कोरेक्स, और कहीं फूटी बोतल तो नहीं निकल रही है। तो ये आप देख रहे हैं, मेड लाइफ से ये मैंने बुलवाया हूँ। इसके अंदर कोरेक्स की और टोरेक्स की खांसी की दवाई की शीशियाँ हैं। ये मेरा पता है, इसमें आप देख सकते हैं। इस यहाँ से ये आया है, ये मेरा पता। और अच्छे तरीके से तो पैक्ड है ये देखिए, सील लगी हुई है। सील अभी टूटी नहीं है, अब इसको तोड़ेंगे अपन और देखते हैं। ये पूरा मेड लाइफ का है ये। तो इसकी अनबॉक्सिंग हम करेंगे इस चाकू से। और ये मैंने मार्केट से ख़रीदा था। ये सीसी 100 रुपये की सीसी मेरे को 90 रुपये में मिली थी, और ये 80 रुपये में इसमें मिल रही थी 20% डिस्काउंट पर। ये वाली जो सीसी है 90 रुपये में मैंने मार्केट से ख़रीदा था। ये देख रहे हैं 9950 जुलाई 21 की इसकी एक्सपायरी है। तो ये जो दवाई है ये आपकी कोरेक्स DX है ये। तो ये मैंने 2 सीसी मंगवाया हूँ और एक टोरेक्स की सीसी मंगवाया हूँ। ये घर में रहनी ज़रूरी, जब सर्दी खांसी हो जाती है तो इसको पी लीजिए आप। खास तौर पर सूखी खांसी में काफ़ी अच्छा है। तो मैंने 3 शीशियाँ बुलवाया हूँ, एक कोरेक्स एक DX की। चलो इसकी अनबॉक्सिंग करते हैं और देखते हैं कि ये सही सलामत है कि नहीं। इस चाकू से हम इसकी अनबॉक्सिंग करेंगे। इसको हम यहाँ से इसको ऐसा काटेंगे इस जगह से। तो ये देख रहे हैं हम, इसकी अनबॉक्सिंग हमने करी है अभी। तो ये इस टाइप का खुलने के बाद में ये इसके अंदर ये 3 शीशियाँ दिख ही रही है। ये देख रहे हैं आप, ये टोरेक्स अलविदा खांसी का जो सायरप है ये मैंने बुलवाया हूँ। 443 का नंबर दिया रहा है। ये अलविदा खांसी, ये मुझे 80 रुपये की पड़ी है। ये अप्रैल 2021 तक की इसकी डेट है एक्सपायरी की। 70 रुपये का ये पड़ा है। ये सब 70-70 रुपये में पड़े हैं अपने को। 240 रुपये में पूरी दवाई आ गई है। मार्केट में जाते तो 60 रुपये ज़्यादा देना पड़ता। ये देख रहे हैं आप। दिख रहा होगा आपको 9950 का। ये कोरेक्स और टोरेक्स दोनों खांसी के लिए बढ़िया दवाइयाँ हैं। मेड लाइफ ने हमें घर पे ला के दे दिया है, तो मेड लाइफ का धन्यवाद। और अब हम इसको यहीं पे बंद कर देते हैं। और ये मेरा बिल इसके साथ में जो आया है, ये देखो, ये भी दिखा देता हूँ मैं आपको। इस टाइप का बिल आया है भोपाल से जनरेट हुआ है ये। तो ये आप देख रहे हैं, ये दवाइयों का 12% में लगा है। ये सील और साइन भी हुई है इसमें बाकायदा भोपाल की। और ये नाम देखिए आप, कोरेक्स DX और टोरेक्स का 100 ml के है ये। और 99 रेट है, 20% डिस्काउंट में ये अपने को मिला है। 298 का बिल था जो 238 में पड़ा है। तो आप भी मेडलाइफ से दवाइयाँ मंगवाइए, काफ़ी बढ़िया है। अब हम इस वीडियो को यहीं पे ख़त्म करते हैं। आपका बहुत बहुत धन्यवाद।